दोस्तों अगर आपके फोन में कोई फोन करता है तो आपका मनपसंद गाना उसको सुनाई देगा, यानी कि आप किसी भी सिम के अंदर अपना फेवरेट सॉन्ग लगा सकते हैं, आप अपना फेवरेट कॉलर ट्यून लगा सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। आपको कोई चार्ज नहीं देना है, किसी भी सिम के अंदर फ्री कॉलर ट्यून लगा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको करना क्या होगा, अगर आप फ्री में कॉलर ट्यून लगाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर के अंदर जाना होगा। अगर आप किसी भी सिम के अंदर, कोई भी सिम आपके पास हो, आपको यहाँ पे यानी कि जैसे मेरे पास VI का सिम है तो यहाँ पे देख सकते हैं VI लिखेगा। VI लिखने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। सर्च कीजिएगा, यहाँ पे तो देख सकते हैं यहाँ पे VI का यहाँ पे आ चुका है। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लूंगा। यहाँ पे देख सकते हैं एयरटेल में, अगर एयरटेल का सिम है, एयरटेल यूज करना चाहते हैं, एयरटेल में अपना कॉलर ट्यून लगाना चाहते हैं तो आपको एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। जैसे मेरे पास अभी जियो है तो यहाँ पे देख सकते हैं माई जियो एप्लीकेशन। यहाँ जो भी कंपनी के आपके पास सिम है उस कंपनी का एप्लीकेशन आपको अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना है। VI का हो, एयरटेल का हो या फिर जियो का। जैसे मेरे पास जियो का है तो मैं यहाँ पे मैं जियो एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया और इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे बिल्कुल फ्री कॉलर ट्यून मिलने वाला है। आपको कोई भी चार्ज यहाँ पे नहीं देना है। इसे इंस्टॉल करने के बाद इसे कर लेना है ओपन। ओपन करने के बाद गाइस आप सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस नीचे में दिए गए हैं। देख सकते हैं लिखा हुआ है जियो टून्स। यहाँ पे आपको क्या करना है, जियो टून्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपको ये एप्लीकेशन में ले जाएगा और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे सॉन्ग्स मेरे यहाँ पे आ चुके हैं। जो भी अपना मनपसंद सॉन्ग होगा आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, सर्च करके भी लगा सकते हैं। आपको यहाँ पे कोई चार्ज नहीं देना है। आपको क्या करना है, जैसे कोई भी सॉन्ग हो गया, जैसे मेरा ये सॉन्ग है, इस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे गाना सॉन्ग्स आ चुके हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सेट लिखा हुआ है। अब यहाँ पे हम जैसे सेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, मेरे यहाँ कॉलर ट्यून सेव हो जाएगा। आप अपने हिसाब से अपने से सॉन्ग चूज करके लगाना चाहते हो तो यहाँ पे आप कोई भी सॉन्ग सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद यहाँ पे सारा सॉन्ग्स आपको दिख जाएगा। जो भी आपको सॉन्ग्स लगाना होगा आप कुछ नहीं करना, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। कोई भी यहाँ पे साइड में देख सकते हैं आइकन दिख रहा होगा, इस पे क्लिक करके आप सॉन्ग को सुन सकते हैं। और यहाँ पे से जो भी सॉन्ग पसंद आएगा यहाँ पे सेट पे क्लिक करके इसे आप सेट कर सकते हैं। कोई भी सिम हो, जैसे आपको VI का सिम हो, एयरटेल का सिम हो या फिर BSNL का सिम हो, कोई भी सिम हो, आपको कुछ नहीं करना, आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है और उससे डायरेक्ट कॉलर ट्यून सेट कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।